These statues are made from some kind of sand. If we try to bring them down, they'll turn into a million pieces. The statue made by Barrow, we're looking for that particular one, which is worth millions of dollars. It's over 300 years old. Mr. Summer, if you can get that statue, we can crack the deal. In cash. Yes, I probably. Yes. Namaste. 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 I hope we get the statue. Yes. अब ये अंग्रेज क्या कह रहे हैं? ये भी वही कह रहे हैं विक्रम, इन्हें भी भैरों की बनाई हुई वही खास मूर्ति चाहिए। अरे मैं तुझे समझा रहा हूं, अपनी जिद छोड़ दे, अब ना मिलने की है वो मूर्ति। समर भाई साहब, ज्यादा ज्ञान ना दे। अरे बड़े काम में टेम भी बड़ा लगे है। वो मूर्ति मिलेगी और मन ने ही मिलेगी। बोपू के साथ था ये, देखा? 1954 राजस्थानी लोक संगीत रीमिक्स रीमिक्स मैन। हाँ ठीक है ना यार, बाद में देखते हैं, तू रख ले इसे। दीवाना तेरा तुझे ही बुलाए, ये मर्जी तेरी, तू आए ना आए। दीवाना
gentlemen, I hope you all have been enjoying yourself this evening. Now, without further ado, I present to you Andy, who has a special announcement to make. Come on, girls, we have only 10 seconds to hit the stage. Girls, ready? Now for what you've all been waiting for. The Bollywood Spectacular, performed by a supermodel all the way from Milan. The beautiful, the gorgeous, the stunning, the sizzling, Meera. Oh, come on, Raz. Nothing is impossible for the king of passion. Mera suna sa mukhda hai moon ka tukda kehnde ne tare kehnde ne sare kehnde ne tare kehnde ne sare marte hai mujh pe ho yaar kaware ek aankh mujh pe dooji kurti ke huk te Lock. They're all booked. It's great. It's on. Go, go. Andy. Hi. What a success. Gee, and you know what? What? Mr. Smith ne wo photo shoot wala contract jo showbiz ke saath. Haan, wo kaise karke wo bhi hame de diya. Amazing. I know. And the credit goes to me. Ra. Credit goes to Meera. Right. She, kahan hai wo? Wo apne makeup room mein hogi. I would like to introduce you to someone. Meet the best photographer and best friend of Andy. Rats? Yeah, hi. Andy showed me your pictures on his phone. What a memory. And what a figure. Short skirt mein bahut hot lag rahi ho, Meera. You know, babes? Glamour industry mein success ka shortcut? Short skirt. Oh. फैशन इंडस्ट्री को बहुत अच्छी तरह जानती हो तुम क्लियरली बोलो ना कि कमीनी हूँ ओहो सुपर मॉडल फ्रॉम मिलान और ये अंदाज मीरा फ्रॉम मिलान लेटर पहले मनजीत कौर फ्रॉम मोहाली पंजाब रैट्स फ्रॉम लंदन लेटर पहले राधिका रंधावा फ्रॉम कपूरथला पंजाब चक दे फटे बट इमेजिन Sand dunes, camels, extravagant, amazing, stunning India. For your campaign, it's going to be the best campaign and no one, yes, no one would have seen this before, I'm telling you. Thank God tum mujhe mil gayi. Varna aisi parties mein, aankhon se rape karne wale perverts hi milte hain. Chaliye Rads Bibi. Kithe? Mele sajaiye, chalo. Oh. मीरा चलिए तो सही बताओ तू कहाँ जा रहे हैं कुछ
बियर शेयर हो जाए. ओहो बियर शेयर. चल कैंडी. कमिंग कमिंग आई एम कमिंग. मुझे चढ़ गई. आई थिंक आई एम ड्रंक. क्योंकि तुम ऑलरेडी चार बियर डाउन हो. चार. बट आई हैव अ क्वेश्चन. मैंने चौथी डायरेक्शन भी एक दो तीन क्योंकि क्योंकि चार से पहले तीन दो और एक आता है. One more question. It's an amazing song. किसने बनाया? मेरा कजिन है, इंडिया में रहता है. एंडी के सारे शोज है ना, उनके गाने वही बनाता है. Oh, India, the land of the loving and the caring. उसका नाम क्या है? करण. Hi Radhika. Hi Karan, कैसे हो? All's well. How are you? अरे तेरे गाने ने तो मेरी लाइफ बना दी यार. आई एम टेलिंग यू आई गॉट सो मेनी कॉम्प्लीमेंट्स फॉर दिस लास्ट शो. अ सुपर मॉडल हैज बिकम अ बिग फैन ऑफ योर्स. एक काम करो ना, सबको सुनाओ. मैं स्पीकर्स पे लगाता तुम्हें. ओके गाइस, राधिका हैज अ मैसेज फॉर यू. हाय गाइस. हे राधिका. योर देसी लुक सॉन्ग रॉक्स. यू गाइस आर रॉक स्टार्स. एंड हाउ इज मासी? तेरी मुंबईया भाषा में बोले तो घर में सब मस्त है. Give my love to her, okay? Bye. Bye, bye. और जिंगल रेडी हो गया? Yes. हाँ, प्रोड्यूसर साहब शाम को आने वाले हैं सुनने के लिए. Hear it. Okay, stand straight. Superb. Now put your hand on the shoulder. Yeah. Now quickly, next change, okay? Come on, quickly. Come on, girls, quickly. Okay, मैं अभी आती हूँ. Just take her details and get back to me. Okay. Take care. Bye. How is she, doctor? She's fine now. ये anti-depression tablet है. सुबह शाम लेनी है. But she should consult a psychiatrist. क्योंकि उन्हें कोई बीमारी नहीं, सिर्फ एक डर है जो उनके दिमाग में है. डर? कैसा डर? I think she is claustrophobic. किसी बंद अंधेरी जगह पे उन्हें घबराहट होती है. सडनली कहीं लाइट चली जाए या लिफ्ट अटक जाए तो उन्हें फेटल अटैक भी आ सकता है. पर इसके डर का कोई रीजन तो होगा. ज़रूर होगा, मुझे तो बताया नहीं. आप उनकी फ्रेंड हैं, आप उनकी हेल्प कर सकती हैं. श्योर, थैंक्स डॉक्टर. जब मैं 10 साल की थी, मैं और मेरे पेरेंट्स एक प्लेन से जा रहे थे. वो प्लेन क्रैश हो गया. सिर्फ मैं और एक एयर होस्टेस बच गए. उसके बाद से मुझे बंद जगह और अंधेरे से डर लगता है. ओह माय गॉड मीरा,
तुमने ये सब डॉक्टर को क्यों नहीं बताया? मैंने इतने डॉक्टर्स को बताया कि अब मुझे बताने का दिल ही नहीं करता. एंड सेकंड, वो मुझे एंटी डिप्रेशन के टैबलेट्स देते हैं जो मेरे पास ऑलरेडी है. एंड थर्ड, वो डॉक्टर मेरा फ्रेंड नहीं था. Who is it? Andy. Oh, hi Andy. How are you? I'm good with Rads. Girl time. But actually I need your passport. What is he saying? Passport? Kyun? For a visa. Lekin Andy, hum kahan ja rahe hain? We're going to India. Maine bataya tha na aapko. You know Rajasthan. Photo shoot. Lekin Andy, if I... No ifs or buts. Send me your passport fatafat. Hume agle hafte nikalna hai. Andy, main ye nahi kar paungi. मजाक किसी और टाइम करते हैं ना. Now I'm sending my assistant. You send your passport. Andy, I'm serious. Don't push me. Everything's locked. The deal is done. तुम दूसरी मॉडल को लेके जाओ. मीरा, देखो. I'm sorry. Hello, I can't do it. मीरा, hello, hello. What happened? You know Andy कैसा है. थोड़ा सा पागल है. Yeah. Let's go. Oh my God. मुझे पता नहीं था कि मीरा की बैक स्टोरी इतनी पेनफुल है. Because she cannot fly. उसे डर लगता है. She gets panic attacks. मैं बर्बाद हो जाऊंगा. This Smith, he will sue me. Andy, सांस तो ले लो. देखो Andy, जब आपके दिल में कोई डर होता है ना, उसका सामना करना चाहिए. We have to face our fears. अच्छा, तो तुम्हारा मतलब ये है कि मैं स्मिथ के पास जाऊं, उसका सामना करूं और बोलूं मीरा is not available. मैं तुम्हारी बात नहीं कर रही हूं, मैं मीरा की बात कर रही हूं. तुम कुछ मत करो, मैं ही सब संभालूंगी. ओके. ओ ग्रेट. देखो मैं इंडिया जा रहा हूं, मुझे सब इंतजाम करना है. I've got to get the locations locked. You get her there by hook or by crook. I'll do it. I said I'll do it. Just calm down. करण, हां ये ले, कॉपी कर लिया है? कल तक साउंड क्लीन अप हो जाएगा. हां हां, तू करते रहना. बट लेट मी हियर, शायद कुछ आइडिया आ जाए. हाँ लगा लगा. एक क्यों दिमाग का बैंड बजा रहा है मैन? अभी हम मैच देखते हैं ना यार, प्लीज यार. अरे यार ये मैसी की औलादे हैं ना सब. चल लगा दे मैच, लगा दे यार. चलो फिर मैच ही लगा लेते. थैंक यू मैन. व्हाट्स दैट? हे गाइस, लुक व्हाट आई फाउंड. तुम लोगों को पता है ये क्या है? क्या है? नींबू मिर्ची. ये घर की रक्षा करता है. ये पागल हो गया है. अरे तुम लोग मजाक मत उड़ाओ. हाँ, तुम लोग को पता नहीं है ये बुरी आत्माओं को घर से बाहर रखता है. हाँ, जैसे कि ये बाहर जा रहा है. करण क्या कर दिया तूने ये? एक उल्टे हाथ का लगाऊंगा ना, ये नींबू मिर्ची की तरह तेरी भी शक्ल हो जाएगी और फिर तू भी लटकेगा. देखो चुप. एक काम कर रहे हैं, सेकंड हाफ शुरू होने वाला फुटबॉल का. चालू कर डीवीआर, चालू कर. नींबू मिर्ची पका रहे.
लीला की मूर्ति अद्भुत हो, लीला की मूर्ति अद्भुत हो। अरे थैंक यू सर, थैंक यू। नहीं मैं नहीं, वो बाइक चला रहा है, मैं उसको बोल दूंगा सर। थैंक यू करण, वो हरपाल को ना अपना एड वाला जिंगल बहुत पसंद आया यार। शाम को आ रहा है चेक लेके स्टूडियो में बॉस। करण, अबे करण, सुन रहा है तू? अच्छा राजी, हाँ तूने वो रिकॉर्ड सुना था क्या जो मैंने क्लीन अप कर दिया था? हाँ, जो टेम्पो में मिला था हमें। हाँ सुना ना, क्लीन अप करके रख दिया। सुनते वक्त कुछ फील हुआ? क्या बॉस, पाड़ू रिकॉर्ड है डार्लिंग, आज से अपना रिंगटोन भी वही है। तूने सुना? नहीं मैंने नहीं सुना। अरे करण क्या सही सॉन्ग है यार, क्या रिमिक्स बनेगा इसका। शॉपिंग कराते डूड डॉलर दे या पाउंड दे दे, ओ मेरी जान डोंट बी रूड। मेरा पार्टी द मूड, मुझको शॉपिंग कराते डूड डॉलर दे या पाउंड दे दे, ओ मेरी जान डोंट बी रूड। एक दो तीन चार, तेरी कमर पे मेरा हाथ, हाथ ये मेरा करे शैतानी, वापस घर पे चलना यार। एक दो तीन चार, तेरी कमर पे मेरा हाथ, हाथ ये मेरा करे शैतानी, वापस घर पे चलना यार। मैंने सुना है कि यहाँ पे एक ना थीम रेस्टोरेंट खुला है, एंड यू नो व्हाट, इट लुक्स लाइक कि वो प्लेन है। प्लेन? प्लेन पर रेस्टोरेंट है ना? एग्जैक्टली। था there is an airport theme restaurant, ये वही है। Are you sure it's a theme restaurant? Bolo. Okay. Bolo. हाँ. Rats, let's go. It's time to take off. Candy. ये airport नहीं है. It's a theme restaurant. Jojo. Right, right. Okay. Shall we go now? Yeah, huh? Let's go. Let's go. Full. Candy. Yeah. Yes, boarding ho chuke hai. Any minute the plane will take off. Thank you. Welcome. Thank you. Ooh, hello ma'am. Right this way. You look like a real pilot. I hope so. Wait, Tony. What's your specialty? I can fly for 24 hours straight. No, right this way ma'am. Fly? He meant fry. Oh. Right? Fry. Fry. Hey, can I get some fish and chips? I'm so hungry. Yes, you'll get your fish and chips. Okay, I'll get it. One portion of fish and I was the first one to order. Yes, you were. Fish and chips. It's coming. It's coming. Fish and chips. Fish and chips. I'm not on a diet today. Rats.
meds. It's okay. May go. It's okay, Mira. Calm down. Oh, where are we? Calm down. Yeah, it's okay. Relax. You're safe, okay? Mira, main kuch confess karna chahti hu. Hum ek flight mein hai aur India ja rahe hai. Lekin dekho, tum bilkul bhi Meera, wake up. Rats. Good morning. Good morning. Where are we? Meera, hum India mein hain. Jaisalmer jana hai na? Rats! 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 Sirf ek contract ke liye, you both put my life at risk. Meera, main bas tumhari help karne ki koshish kar rahi thi. Aise? Mujhe drunk karke? Agar meri neend khul jati to, I could have gotten a stroke. It's not your help, Radhika. It's your stupidity. Kya karti agar mujhe panic attack ho jata? Huh? Koi meri help nahi kar sakta tha. Na tum, na tum. Mujhe marte hue dekhte. Bas. I wanna go. Right now. By plane? Shut up, Andy. Mujhe jana hai. Abhi. Meera, calm down. Okay? I'm sorry. I didn't think I was doing anything wrong. बाबा जी दी सौ लुक अब तुम जैसा चाहती हो वैसा ही होगा ओके बट वी नीड सम टाइम टू अरेंज एवरीथिंग प्लीज अंडरस्टैंड मीरा मीरा You make that face at me. Meera, agar tum kuch kha leti to acha hota hai. Agar tum okay, never mind. You don't have to. Okay. What are we gonna do? Just relax. Tumhe kuch sadi hui hai. Koi nahi, just relax. Stop, calm down. Oh my god. Have some water. Mere photo shoot ho gaya. छोड़ो एंडी ये सोचो कि मीरा को तुम कल वापस कैसे भेजोगे यही सोच के मैं बहुत परेशान हूं रैड्स आई एम टेलिंग यू एंडी अगर मीरा जाएगी तो मैं जाऊंगी क्या व्हाट अबाउट आवर फ्रेंडशिप आई डोंट नो हमारा क्या आई सेड व्हाट आई हैव सेड एंडी शूट कौन करेगा आई डोंट नो यू कांट डू दिस टू मी वो तो मैडम जी खेड़ है जो छोरियां राजस्थान में बरसों से खेड़े बहुत भूख लग रही है क्या खाया तुम लोगों ने दाल वो दाल बाटी दाल बाटी यस नाम तो पहले सुना नहीं है बट आई एम श्योर अच्छा होगा
just like everything here. Andy, tomorrow, what time? Is the call time? Andy! Hey Radhika, welcome to India. Yeah, hum abhi pahunche hain. Par tum kahan ho? Just chilling with friends, yeah. Acha acha. To yahan ka program banao na. We are here for another 20-25 days. Pakka pakka. Chala. Bye, take care. Okay, see you. Bye. Ek second, please. Bro, पकड़ने के लिए दिया। पकड़ने के लिए तो मैं भी दे सकता हूँ। चाहिए क्या? Funny, हाँ? सर आपकी बियर। Thanks. ए शाने। हाथ हटा। हाथ हटा। अच्छा। स्टेशन में हो, कोई केस वेस तो नहीं हुआ ना? सब ठीक है ना उधर? नहीं नहीं, तुम लोग निकलो, घर निकलो, सब संभाल लेना यार। हाँ ठीक है, चलो बस ठीक है। सिस्टर सब ठीक है ना? ठीक है। करण दवाई लेके आता हूँ। इंसान सेवन किया है लीला। आओ ना लीला, लीला अद्भुत सूरत से लगते हैं। और आवाज ये लीला कौन है? मुझे नहीं पता। मुझे नहीं पता तो फिर ये नाम कहां से आया? जब से मैं इस घर में आया हूं अजीब अजीब से सपने आ रहे हैं। कैसे सपने? पता नहीं यार, जब से शिफ्ट हुआ हूं हर बार जब मैं सोता हूं मुझे अजीब अजीब से सपने आते हैं और हर बार एक ही तरह के सपने आते हैं। मतलब मैं इतना थक चुका हूं इन सबसे कि करण कुछ गड़बड़ है यार, बहुत गड़बड़ है, कुछ करना पड़ेगा। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि। पक्का इस घर में भूत है यार? इस घर में कोई भूत प्रेत तो नहीं है? हैं? तो पंडित जी भूतनी वाला मंत्र पढ़ के देखो ना, मैंने बताया था ना ये किसी लीला का नाम ले रहा था। नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। पर मेरे वो सपने, वो सब क्या है? उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन जो भी है अच्छा नहीं है। तुम लोग मेरे गुरुजी के पास चलो, वो तुम्हारी समस्या का कारण और उपाय दोनों बता सकते हैं। आपके गुरुजी नाड़ी शास्त्र के बारे में सुना है कभी? हाँ मैंने सुना है, वो पुराने पत्तों पे कुछ लिखते हैं। उन्हें पत्र कहा जाता है।
इसमें हर युग के हर मनुष्य का जीवन से लेकर मृत्यु तक का पूरा लेखा जोखा होता है। लाइक पामिस्ट्री और एस्ट्रोलॉजी। नाड़ी शास्त्र कोई साधारण ज्योतिष शास्त्र नहीं है। आज से 4000 वर्ष पूर्व स्वयं महर्षि अगस्त ने इसकी रचना की थी। ये नाड़ी शास्त्र अनुमान नहीं लगाता बल्कि असलियत बताता है। तो पंडित जी अभी चलते हैं ना वहां? नहीं, आज वहां नहीं जा सकते। आज तो मैं केवल इनके अंगूठे का चिन्ह लूंगा। 4 दिन के बाद आप वहां आ जाइएगा। तब तक भगवान तुम्हें आने वाली मुसीबतों से बचा कर रखे। हरिओम। शूटिंग चल रही है, विदेश से लोग आए हैं। अरे कुंडे आज्ञा दे दी अठे शूटिंग करवा की। जी हमारे पास परमिशन है, वो भी पुलिस की। अरे ये पुलिस की जगह ना है। ओह माय गॉड। हां जंडो, अरे जंडो कुंडे गिराया हुए। जंडो व्हाट इज जंडो? ही मींस फ्लैग्स। फ्लैग्स? ओह वो तो हमने हटा दिए, वो हमारे बीच में आ रहे थे, शॉट को खराब कर रहे थे ना। शॉट खराब कर रहे थे? अरे ये तुमने का ही करया? अरे भूप सिंह जल्दी चाल, झंडो सीधो करो। भूप सिंह साहब जी? साहब जी मैंने तो मना किया था कि ये कुंवर साहब की जगह है। ये लोग साहब और हमारी जमीन पे क्या कर रहे हैं? साहब विदेशी हैं, शूटिंग करवा आएडा हैं, कह रहे हैं पुलिस परमिशन है। अगर आपका हुकुम हो सरकार, इन सबको हटा सो, हटा दे। करने दो शूटिंग, राजस्थान के मेहमान हैं। हुकुम।
इंडियन प्रिंस भी कितने अजीब होते हैं ना। हाँ, पहले शूटिंग की परमिशन, फिर डिनर का इनविटेशन। आई एम मान सिंह, घम गणी जी। क्या? आई से गुड नाइट। Why is he saying good night? Should we go back? Oh, please welcome. Follow me. Yes. By the way, कुंवर सा क्या करते हैं? मैम, वो कुंवर सा हैं। उन्हें कुछ करने की जरूरत कोई ना। अभी 4-5 महीने पहले लंदन से वापस आए हैं। और उनकी फैमिली? ये रही कुंवर सा के माता पिता। कुंवर सा के बचपन में ही दोनों का देहांत हो गया था। खैर छोड़िए, कुछ और दिखाते हैं। आइए चलिए। राज, सी दिस? इट्स जस्ट अ चेस्ट एंडी। कम ऑन, लेट्स गो। हे, डोंट टच बाई दिस है। किसी भी सामान को हाथ लगाना मना है। लुक एट दिस ब्यूटिफुल दीवाने खास। इट्स सो नाइस। सी दैट फाउंटेन? स्टनिंग। ओह, आई कुड लिव हियर। कमिंग कुंवर सा। Hi everybody, I'm Ranveer Singh. Welcome to my motherland, Jaisalmer. I'm sorry, my man interrupted your shooting. Hi, hello. Nice meeting you. Hi, I'm Andy. Hello, nice to meet you, Andy. I'm Radhika. Hello. Thanks for inviting us. I'm Meera. Hi Meera, nice meeting Me you. Me too. Please come. C'est le plus rare vin au monde. Comment ils ont trouvé ça dans cette village en Inde? Silomines, français, qui m'a donné? Soi. You speak French? Thodi bol, I can. I know a little French. It's not difficult. Guys, our Kumar Sat knows all Bhasas. What's Bhasas? Bhasas means language. What language do you know? I know Hindi, English, Punjabi, Bengali, Portugali, Maki Gali, Behan Ki Gali. What language is that? Maki, Behan Ki Gali is... It is only mine common language. Food was good. A bit spicy. आपको पसंद आया जलपान? तो लीजिए अब हमारा। Oh, what is that? पान। धीरे से उठाइए, मुंह में डालिए, चबाइए और चूसिए। ये मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर। इन्होंने ये पैलेस बनवाया था। बहुत बैटल लड़ी हैं इन्होंने अपनी लाइफ में। He was a great warrior. But you seem a little different. आपके पैलेस में एक बड़ा बुद्धा है। बुद्धा gives me peace. And you know, he was also a prince. True, but he also gave up his kingdom and lived as a poor man. एक वक्त पे मैं भी बहुत गरीब था। Really? Just kidding. Wow, what a collection. Great. आपके डैड को शौक था? हाँ,
डैड को रीडिंग का बहुत शौक था। मैंने आपके पेरेंट्स के बारे में सुना। God can't be so rude. मेरा मानना है कि जब ऊपर वाला आपसे कुछ चीज वापस लेता है तो आपके दोनों हाथ खाली कर देता है ताकि आपको कुछ बेहतर दे सके। माँ बाप के मरने का दुख तो है, लेकिन दुख के साथ जिंदगी नहीं काटी जा सकती। दुख मेहमान तो बन सकता है, लेकिन उसे फैमिली मेंबर नहीं बनाना चाहिए। वी शुड ऑलवेज थ्रो इट अवे। राइट, इट्स ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल ना? यस, यहाँ शूट करने के लिए मिल जाए तो मजा ही आ जाए। आई नो यार, पर वो मानसिंह का क्या करे? एक सेल्फी तो खींचने नहीं दे रहा, फोटोशूट क्या खाक करने देगा? तो क्या करे? I have an idea. Meera. You're most welcome. And pleasure was mine. Meera, तुम्हें कुछ कहना है ना? Rats? Huh? Yeah, Meera, वो... Yes, Meera. Actually, Rats और Andico, आपका palace बहुत अच्छा लगा. Yeah. क्यों, आपको अच्छा नहीं लगा? हाँ, मुझे भी अच्छा लगा. लेकिन हम यहाँ शूटिंग के लिए आए हैं एंड दे वर बी माय गेस्ट, इट्स ऑल योर्स। जैसा यहाँ पे सब कुछ है वैसा ही पड़ा रहेगा। वी वोंट, आई सी यू टुमारो। खुदा भी जब तुम्हें मेरे पास देखता होगा। हुकुम, चलें। चलो। खुदा भी जब तुम्हें मेरे पास देखता होगा। इतनी अनमोल चीज दे दी कैसे सोचता होगा। तू बेमिसाल है, तेरी क्या मिसाल दूं। आसमां से आई है यही कह के टाल दो। फिर भी कोई जो पूछे क्या है तू कैसी है, हाथों में रंग लेके हवा में उछाल दो। खुदा भी जब तुम्हें मेरे पास देखता होगा। वकील साहब, अगर ये केस इसी तरह चलता रहा ना तो सारी जिंदगी खत्म नहीं होगा। हुकुम, एक बार आप विक्रम साह से मिलकर बात कर ले, वकील साहब का भी यही कहना है। आखिर ये विक्रम भाई साहब चाहते क्या हैं? बात करो उनसे। हुकुम। जो भी जमीन तेरे पांव तले आए, कदमों से छू के वो आसमां हो जाए। तेरे आगे फीके फीके सारे सिंगार हैं, मैं तो क्या फरिश्ते भी तुझ पे निसार हैं। गर्मी की शाम है तू, जाड़ों की धूप है, जितने भी मौसम है तेरे कर्जदार हैं। खुदा भी जब तेरे अंदाज देखता होगा। कुछ चीजों को जिंदगी में भूल जाना अच्छा ही होता है मेरा। तुमने ठीक कहा था, दुख मेहमान तो हो सकता है लेकिन फैमिली मेंबर नहीं। लेकिन मैंने ये भी कहा था, यू शुड ऑलवेज थ्रो इट अवे। ओके। यार
राजीव, ये गुरुजी कब मिलेंगे? गुरुजी तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं, जाओ, सब कुछ अपने आप ठीक हो जाएगा। गुरुजी, गुरुजी प्लीज मेरी मदद कीजिए। जब से मैं इस घर में आया हूं बहुत परेशान हूं। मैं जानता हूं, क्योंकि तुम उस घर में अकेले नहीं आए थे, तुम्हारे साथ कुछ अवांछित व अनचाही यादें भी आई थी। यादें? हाँ, यादें, पिछले जन्म की यादें। पिछला जन्म? हाँ, तुम्हारा पिछला जन्म। तुम 300 साल पहले की एक अधूरी कहानी का हिस्सा हो, उसे पूरा करने के लिए ही तुम्हारा ये जन्म हुआ है। गुरुजी वो कहानी क्या है? वही जानने के लिए मैंने तुम्हारा पिछले जन्म का नाड़ी पत्र ढूंढने का प्रयास किया, परंतु वो मुझे नहीं मिला, और उसके बिना तुम्हारी समस्या का समाधान। समस्या का समाधान क्या है गुरुजी? है ही नहीं। किंतु तुम्हारे इस जन्म के राशिकाल, ग्रह नक्षत्र और सितारों की गणना के अनुसार तुम्हारे पिछले जन्म के समकालीन एक स्त्री के नाड़ी पत्र के कुछ पन्ने मिले हैं, जिसका नाम था लीला। गुरुजी, यही नाम बोलता रहता है, ये बार बार यही नाम बोलता है, इसके सपनों में यही नाम आता है। हाँ, आएगा ही, क्योंकि वो विधि का संकेत है कि विधान अपना चक्र पूरा करे, जब तक वो चक्र पूरा नहीं होगा तब तक वो काल तुम्हें कष्ट देता रहेगा। 300 साल पहले का वो काल अब महाकाल बन चुका है। गुरुजी, इसका उपाय क्या है? यानी अब कोई रास्ता नहीं है? है, एक रास्ता है जो तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक ले जा सकता है, लीला का रास्ता। तुम्हारी कहानी लीला से जुड़ी है, इसलिए लीला के नाड़ी पत्र का आधार लेकर मैं तुम्हें लीला की कहानी दिखाने का प्रयास करूंगा। हे प्रभु, आज मैं नाड़ी शास्त्र के नियमों के विरुद्ध कार्य करने जा रहा हूं, सिर्फ इस बालक की सहायता करने के लिए। मुझे क्षमा कर देना प्रभु, क्षमा कर देना। ओ मृत्युंजय महादेव त्राय महं शरणं चिन्न मृत्यु जरा व्याध पीड़ित कर्म बंधे नमः। ओ मृत्युंजय महादेव त्राय महं शरणं चिन्न मृत्यु जरा व्याध पीड़ित कर्म बंधे नमः। के देखे जुल्मी, लीला को देखने की कीमत अपने खून से चुकानी पड़ेगी थारे को। सर कलम कर दूंगी थारा। मारा सर तो थारे सामने हमेशा ही चुका है लीला, कलम कर या ना कर परवाह ना है मन ने।
यो ही तो रोना है मारा कि तुम्हारा हाथ न पकड़े, तुझे किसी बात की परवाह न रहती। ए पगली, तुझे शर्म को नहीं? अरे जिन्ने की शर्म, उसके फूटे करम। अगर शर्म ही करती होती तो लाग कैसे लगती, और अगर लाग लगी है तो आग भी तो लगेगी ना छोरे। हाथ पकड़ ले मारा और कर ले ब्याह। श्रवण, ब्याह के बाद थारे रहने के लिए छोटा सा घर भी ना है हमारे पास। मैंने तो ये भी लागी कि मारी गरीबी के चूल्हे में थारे सारे अरमान न जल जावे। थारा दिल ही मारा घर है, तू तुम्हारा राजा है राजा। आज से दो दिन बाद विश्वकर्मा जी की पूजा है, और इस बार पूजा में प्रसिद्ध मूर्तिकार भैरव साहब भी पधारेंगे। इस तरह मारो। हाँ। ये लो। जी भैरव साहब।
भरोसा है देखियो, प्रयास किया है मैंने। सुंदर, अति सुंदर, लेकिन प्रेरणा की कमी है और प्रेरणा के बिना प्रयास अधूरा होता है। कल पूजा में वो लड़की आई थी ना? ओ लीला, अरे उठनी है, पूरा दिन रेगिस्तान की रेत में बस कूदती फिरे और कुछ ना करे। लीला, उसे बुला कर तो ला, मैं उसकी मूर्त बनाऊंगा। भैरव साहब, लीला की मूर्ति बनाएंगे? आपने तो इतने सालों में एक भी मूर्ति नहीं बनाई। अरे आपने तो हमारी महारानी सा को मना कर दिया था, आप लीला की? मैंने कहा ना, मूर्त बनाने के लिए प्रेरणा जरूरी है। चल, समझ गया, मैं बुला के लाता हूँ। ए लीला। रे श्रवण, भैरव विराजना ना गया तू? री पगली, वहीं से तो आ रहा हूँ। और ये देख क्या बनाया आपने हाथों से, मूर्ति। भैरव सा ने भी घनी प्रशंसा की है हमारी। अब भैरव जैसा बड़ा मूर्तिकार बन जावेगा तू भी। उनके जैसा आधा भी बन जाऊ ना तो कुछ कमाई तो करने लगूंगा। फिर तुझे डोली में बिठा के घर ले जाऊंगा और दो वक्त की रोटी भी खिला सकूंगा। लेकिन मेरी बात सुन। हाँ? भैरव सा थारी मूर्ति बनाना चाहे हैं। क्या क्या क्या? भैरव सा थारी मूर्ति बनाना चाहे हैं। मन्ने ना बनवानी कोई मूर्ति। ला छोरी। अरे लो काका। लीला, कैसी बावलों वाली बातें कर रही है तू? तू जानती है ना भैरव सा कितने बड़े मूर्तिकार हैं, और राजस्थान में एक बार थारी मूर्ति बन गई तो हल्ला मच जावेगा। सब समझू मैं, जाके कह दे भैरव से लीला नाम है मारा, लीला। अरे लीला, तू समझ नहीं रही है, प्रसिद्धि थारे माथे पे तिलक लगाना चाहती है और तू मुंह धोने की बात कर रही है। अरे भैरव साहब बहुत अच्छे आदमी है, और फिर वहां मैं भी तो हूंगा। अच्छा, तू इतना जोर दे रहा है तो ठीक है, चल बनवा दे मारी मूर्ति। जी हुई ना बात, तो फिर कल ही भैरव साहब को मिलने चलते हैं। ठीक है, अब तू चल मारे साथ। अरे कटे। लीला, इंसान के रूप में अप्सरा, मेरी सोच से कहीं अधिक सुंदर हो तुम। भैरव भगवान तो नहीं, लेकिन अपने इन हाथों से तेरी ऐसी मूरत बनाऊंगा जो इतिहास के पन्नों में तुझे हमेशा के लिए अमर कर देगी। आओ मेरे साथ। ये कौन सी जगह है? भैरोसा का कक्ष है। थारी वजह से मैं भी पहली बार आया हूं यहां, और पता है भैरोसा ने पूरा कक्ष सिर्फ रेत
और बबूल की गोंद से बनाया है। आओ। जाओ बैठो। बैठो। भैरव साहब, वो तो आपका आसन है। आज से मेरी प्रेरणा का आसन है श्रवण। लीला की मूर्ति में बजालत पत्थर से बनाऊंगा। भैरव साहब, वो तो बहुत दुर्लभ हो और कड़क भी। लीला की मूर्ति अद्भुत होगी। इस मूर्ति को बनाने के लिए मुझे एकांत चाहिए। जी भैरव साहब। और जब तक ये मूर्ति तैयार नहीं हो जाती, तब तक तुम मेरे मुख्य सहायक बनकर सारे विद्यार्थियों को सिखाओगे। जी भैरव साहब। विश्वकर्मा तुम पे कृपा करें। मूर्ति का आराम हम आज से ही करेंगे, प्रतीक्षा करो। मुख्य सहायक, तूने कहा था तुम्हारे साथ रहेगा। लीला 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 लीला, मैं बावरा हो जाऊंगा। तू समझ नहीं रही मेरे साथ क्या हो रहा है। छोड़ मन्ने, क्या समझू मैं। अरे बावरी, एक तो भैरव साहब थारी मूर्ति बनावे और ऊपर से मने सहायक नहीं मुख्य सहायक बना दियो, समझी। मतलब तू हमारे साथ नहीं रहेगा। लीला, एक बार मैं मुख्य सहायक बन गया ना, तू समझी नहीं क्या होगा, तो थारा और मारा ब्याह होने से कोई नहीं रोक सके। क्या? हाँ, और तू चिंता ना कर, मैं यही तो हूँ। और भैरव साहब को एकांत चाहिए मूर्ति बनाने के लिए, समझी। चल अब तू जाओ, जाके बैठ जा। जा जा जा, चल जा ना, जा। और सुन, समय पे आई हो। यहां ना जन है ना जानवर, ना भगवान है ना शैतान, ना भैरव है ना लीला, बस एक कलाकार है और उसकी प्रेरणा। जब तक ये दोनों एक नहीं हो जाते, तब तक इनकी सांसें एक नहीं होंगी। कला त्याग मांगती है, अपने आप को मुझे सौंप दो, क्योंकि इतिहास हमेशा समर्पण से ही बना है। एक बार में मुख्य सहायक बन गया ना, तो थारा और मारा ब्याह होने से कोई नहीं रोक सके।
सूरत से लक्ष्मी और आवाज से सरस्वती अच्छा गाती हो। लो ये वस्त्र पहन लो। प्रतीक्षा करो। भैरव ने कहा प्रतीक्षा करो। नहीं, यह प्रतीक्षा करने को भैरव ने नहीं, काल ने कहा था। और इस प्रतीक्षा का अंत उसी मोड़ पर होगा जहां वो कहानी अधूरी रह गई थी। तुम चाहो या ना चाहो, कुदरत तुम्हें वहां तक लेकर जाएगी जहां तुम्हारे सामने उस अधूरी कहानी का वही मोड़ आएगा। और उस मोड़ पर लिया हुआ तुम्हारा आज का फैसला तुम्हारा भविष्य निश्चित करेगा। लेकिन उस मोड़ तक पहुंचना इतना आसान नहीं होगा। इस रास्ते पर रुकावटें होंगी जो तुम्हारे लिए जीवन और मृत्यु का प्रश्न खड़ा करेंगी। या तो वो जान लेकर जाएंगी या जान देकर जाएंगी, देकर जाएंगी, देकर जाएंगी, देकर जाएंगी। मारे कुंवर सा के परदादा महाराज हर्षवर्धन जी इस पोलो टूर्नामेंट की शुरुआत की थी और तब से हर साल उनके सम्मान में ये टूर्नामेंट आयोजित किया जाता है। अच्छा, तो आपके कुमार सा नहीं पोलो खेलते? ना, उनको खेलने का नहीं, खिलाने का शौक है। दरअसल हमारे कुंवर सा को ट्रॉफी की भूख नहीं है। भूख से याद आया, वी आर हंग्री, कुछ खा ले। हाँ हाँ चलो, भूख तो हमको भी लगी है। आप इतना बोलते हैं सुनते ही नहीं। आओ, कहाँ डिनर लगा है हम बताते हैं। आओ, फॉलो मी, फॉलो मी, चलो कुछ खा लें। नो, यू गाइस गो अहेड, आई एम गोना वेट फॉर रणधीर। ओके, आई गेट यू ड्रिंक, कम रेड्स। थैंक यू विक्रम सर, आपने इस साल भी ट्रॉफी जीत ली। कॉन्ग्रेट्स। विक्रम पैदा ही सिर्फ जीतने के लिए हुआ है और दुनिया में ऐसी कोई जीत नहीं जो विक्रम के सामने घुटने ना टेकते।
राजस्थान की रेत में तितली कहां सो आ गई। हेलो ब्यूटीफुल। हाय, कंग्रेचुलेशंस मिस्टर विक्रम। हाय, जिंदगी में पहली बार अपना नाम सुनने का इतना मजा आया। आपने मुबारकबाद दे दी और हमारी मेहनत सफल हो गई। आप बहुत अच्छा खेलते हो। खेलना ही तो सीखा है हमने पिपी डॉल, चाहे वो इज्जत हो या फिर बोलो। वैसे आप कहाँ से? लंदन। भाई वाह, जिंदगी में पहली बार सामने से लंदन वाली को देख रहा हूँ, वरना इंटरनेट पे ही देखूं। वैसे आपका बदन आपकी बाहों की तरह गोरा ही होता होगा ना? बदन और बाहें गोरी हो ना हो, लेकिन दिल गोरा होना चाहिए। हाय मैडम, कभी आओ हमारी हवेली रात को डिनर पे, खाने का मजा आ जाएगा। कसम से सुबह का नाश्ता करके ही निकलोगी। और रणवीर तू, तभी तो मैं कहूं कि विक्रम का हाथ रोकने वाला कोई राजपूती खून ही हो सके। देख नहीं रहा, अभी मैं बिजी हूं, बाद में बात करेंगे। विक्रम भाई साहब, बिहेव योरसेल्फ, मेरा यहां मेहमान है। तो मैं कौन सा मेहमान का अपमान कर रहा हूं? डिनर के लिए ही तो बुला रहा हूं। डिनर पे बुलाने का भी कोई सलीका होता है विक्रम भाई साहब। विक्रम के अपने सलीके हैं, उसे किसी से सीखने की जरूरत ना है। जंगली जानवर कभी कुछ सीख भी ना सके है विक्रम भाई साहब। रणवीर, और वो कुत्ते की मौत मरता है। ना विक्रम, अठे झगड़ा ना कर, वरना मुकदमे में उल्टो असर हो जाएगो। अठे ठंडो हो जा। अपन से जी हुकुम। शैंपेन खोल भाई, आज हमारी जीत हुई है। क्या सोच रही? कितना डिफरेंस है आप और विक्रम में? लगता नहीं है कि आप दोनों भाई हैं। मेरा विक्रम बचपन से ही थोड़ा बिगड़ा हुआ था, और ताऊजी और ताईजी के मरने के बाद तो उसने हद ही पार कर दी। I'm sorry, but parents, आपके भी बचपन से नहीं है और आप भी राजपूत हो, लेकिन आप और विक्रम बिल्कुल ऑपोजिट है। सोच का फर्क है मीरा, उसके लिए इज्जत लेने वाली चीज है और मेरे लिए इज्जत देने वाली। वो हाथ उठाने में शान समझता है और मैं हाथ जोड़ने में शान समझता हूँ। I know, क्योंकि आप प्यार और मोहब्बत में बिलीव करते हैं। प्यार में तो करता था, लेकिन अब मोहब्बत में भी होने लगा है। मतलब? मैं समझी नहीं। देखो मीरा, मुझे घुमा फिरा के बात करने की आदत नहीं है। Will you marry me? खुदा भी जब तुम्हें मेरे पास देखता होगा। भगवान ने मेरे हाथ इसीलिए खाली रखे थे ताकि कुछ बेहतर दे सके। इतनी अनमोल चीज दे दी, कैसे सोचता।
गया लेकर मेरी नींद चुरा ली उसने और ख्वाब गया देकर सबसे मेरे दिल को गया लेकर मेरी नींद चुरा ली उसने और ख्वाब गया देकर अब ये नैना बोले यार बोले यही लगातार कोई चाहे कितना रोके करूंगी प्यार मेरे सैया सुपरस्टार मेरे सैया सुपरस्टार मैं फैन हुई उनकी ओ मेरे सैया सुपरस्टार मेरे सैया सुपरस्टार ओ मेरे सैया सुपरस्टार मैं फैन हुई उनकी ओ मेरे सैया सुपरस्टार तुम मुझे इंडिया ले आई और तुम्हारी वजह से मेरी लाइफ में रणबीर जैसा पार्टनर आया नहीं मीरा ये तुम्हारी डेस्टिनी थी आई होप आगे से तुम्हारी जिंदगी में कोई दुख ना आए तुम ऐसी मुस्कुराती रहो और परेशानियां तुमसे दूर बहुत दूर भागे थैंक यू यू नो गोइंग बैक टुडे Oh, you giving back? No, it's going back. Okay. तो आप जानना चाहते हो कि इस डब्बे में क्या है? हाँ. तो खोलो. क्या? डब्बा. Lollipop? अरे मारे को डायबिटीज है और कोई मन मीठा खाने नहीं देता इसलिए मैं साइड करके रखता हूँ हाइड करके वही चूस कर देखो मजा आ जाएगा Rats, we're getting late. Come on. Disgusting. ऐसे जा रहा है जैसे कभी चुस्सा ही नहीं ये क्या है विक्रम भाई साहब 25 साल लंदन में क्या कर रहा था इतनी अंग्रेजी भी ना आवे कोर्ट का स्टे ऑर्डर है पूछ सकता हूँ ये स्टे ऑर्डर लाने का क्या मतलब है देख भाई रणवीर भैरव विराजना खाड़ी तेरा ना है उस पे मारा भी हक है तू अकेले ही फैसला लेके उसे सरकार के हवाले कर देगा और मैं यहां बैठा बैठा देखता रहूंगा देखिए विक्रम भाई साहब भैरव विराजना का आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के पास जाना ही बेहतर है ऐसे तो ये हेरिटेज पड़ा पड़ा बर्बाद हो जाएगा होने दे मारी चीज है आप भी ताऊजी की तरह जिद पड़े रहेंगे तो भैरव विराजना बर्बाद होना हो आप जरूर बर्बाद हो जाएंगे पिछले 25 सालों से हमारे बीच ये केस चल रहा है ताऊजी और आपको मिला क्या इससे आपकी हवेली तक गिरवी पड़ी हुई है ये स्टे ऑर्डर वापस लीजिए कंपनसेशन के आधे पैसे मैं आपको पहुंचा दूंगा आदि तो मैंने कभी स्कूल में छुट्टी भी ना ली पैसे कैसे ले लो भैरव विराजना पूरा का पूरा भारा वरना किसी का ना होगा ये कभी नहीं हो सकता विक्रम भाई साहब
रणवीर सिंह, बात अभी प्यार से निपट रही है, निपटा ले, वरना राजपूतों का इतिहास है कि जर जोरू और जमीन के मामले तलवार की धार पर ही सुलटे हैं। इतिहास की बातें वो लोग करते हैं विक्रम भाई साहब, जिन्हें वर्तमान से डर लगता है। राजपूत इतिहास के पन्ने नहीं पलटता, तख्ता पलटता है। तो ठीक है, जिस दिन हमारे हाथ बंदूक होगी कर लेंगे फैसला। बंदूक का डर उसे दिखाना विक्रम भाई साहब, जिसकी छाती गोली से डरती हो। रणवीर सिंह पे चली हर गोली अपना रास्ता खुद ही भटक जाती है। और रही बात आपके स्टे ऑर्डर की, इसे मैं एक महीने में कैंसिल करा दूं। रणवीर सिंह, अपना फैसला बदल ले, ऐसा ना हो कि तुझे इसकी भारी कीमत चुकानी पड़े। मैं तो कीमत चुका दूंगा विक्रम भाई साहब, आप अपने और ताऊजी के कर्जे चुकाने का सोचिए। विक्रम, अगर रणबीर सिंह कुछ करोड़ दे तो दे दे उसे भैरव विराजना। अरे कम से कम थारा थोड़ा कर्जा तो। समर भाई साहब, मैं भिखारी ना हूं, मारा बापू भैरव विराजने में सारी जिंदगी मूर्ति तलाशने में लगा रहा, ये मन नहीं मिलेगी और कम से कम 1,000 करोड़ दिलवाएगी। दूसरी गाड़ी देख लो भाई। चलो ठीक है, 600 ले लो। अरे भाई साहब इधर आइए। भैरव विराजना चलोगे? अरे चलना क्यों है, गर्मी बहुत है, गाड़ी है ना, एसी के 1,000, एसआई के 700, आपकी मर्जी हो तो मैं 100। चलो आ जाओ। हाँ लेकिन भैरव विराजना पता है ना? अरे क्या बात कर रहे हैं भाई साहब, राजस्थान में ऐसी कोई जगह ना है जो बसंत को पता ना हो। जयपुर का हवा महल, उदयपुर की झील, कोटा का संगमरमर। चले चलिए ना। ये भैरव विराजना है क्या? विराजना माने हुए है घर। सुना है कि कई सौ साल पहले वहाँ भैरव नाम का कोई आदमी रहा करे था, बस तब से इसे उसी के नाम से जाना जाता है। तेरे पास लाइफ इंश्योरेंस है के? मतलब? मतलब यो भाई साहब कि एक बार जाओगे ना तो बाहर ना आ पाओगे। क्यों? अरे लाशें भी चलती हैं के। कुंवर रणबीर सिंह और विक्रम सिंह के बीच उस जगह को लेकर मुकदमा चल रहा है, वहाँ जाने का मतलब अपनी मौत को न्योता देना है। हाँ रणबीर सिंह के हाथ लग गए तो माफ़ी मांग के बच भी जाओगे, लेकिन विक्रम सिंह के हाथ लग गए तो समझो जयराम जी की। लो भाई साहब आ गया भैरव विराजना, वैसे अंदर ना जाओगे तो ही अच्छा रहेगा। राम राम। Thank you.
इंसान के रूप में अवसर। भैरोसा का कक्ष है। कि भैरव शाह इस बार अपनी सबसे अच्छी मूर्ति बनाने वाले हैं। हम लोगों को तो पता है, अपने घर के मुख्य द्वार के सामने तो लोग देवी की मूर्ति की स्थापना करते हैं। कल पूर्णमासी है, देखना यह है कि भैरव शाह लीला की मूर्ति की स्थापना अपने मुख्य द्वार पे क्यों करना चाहे। अरे लीला, आजा। लीला कुछ ना होगा, वो देख भारी मूर्ति। लीला कल थारी मूर्ति सारा गांव देखेगा, कितने खुश होंगे ना लोग। मन्ने गांव वालों की परवाह ना है, थारी है। श्रवण, तू चाहता था ना हमारी मूर्ति बने, इसलिए मैं चाहूं सबसे पहले तू देखे। जी तो हमारा भी यही चावे। तुझी को मार मत, चल मारे साथ। लीला तू समझ नहीं रही है, भावरी मत हो। लीला भैरव शाह ने अपने हाथ से मूर्ति बनाई है, उनका हक मत छीन, समझी? पर मुझ पे तेरा अधिकार है, सिर्फ तेरा। चल। लीला, लीला, लीला सुन। लीला। चल छोड़, चल छोड़। लीला, अरे लीला बावरी, अरे लीला सुन तो सही, अरे बावरी हो गई क्या? लीला। छोड़ मन्ने। अरे लीला। भैरोसा। भैरोसा, ये मुझे ले आई थी। हाँ भैरोसा। जिन हाथों से तुझे पत्थर तराशना सिखाया, आज उन्हीं हाथों से तेरी जान ले लूंगा। लीला सिर्फ मेरी है, इसकी मूर्ति, इसका शरीर, रंग रूप यौवन आत्मा, इन सब पे सिर्फ मेरा अधिकार है, सिर्फ मेरा। तूने इसे तू होवे कौन मारे श्रवण पे हाथ उठाने वाला? यो सुहाग है मारा, जो इसने छुएगा ये लीला आग लगा देगी। मैं तो थारी प्रेरणा बन के आई थी, तू तो मरने अपनी लुगाई समझने लगा। लीला श्रवण की है भैरो, सिर्फ श्रवण की। चल चल यहां से। लीला चल यहां से। Thank you.
जय देवी का दर्जा दिया मैंने, ऊंचाई पे बिठाना चाहो, मगर तू तो मेरी नजरों से गिर गई। तेरे प्यार में अपनी कला का सबसे ऊंचा शिखर देखा मैंने, पर अब तुझे अपनी नफरत का पाताल दिखाऊंगा। चल जा भाई, लेटे लेटे के पोज मार रहा है, कौन है भाई तू? करण। आंख नीचे करके बात कीजिए वरना यही निकाल के रख देंगे। कौन हो तुम और यहां क्या कर रहे हो? जगह अच्छी लगी थी इसलिए अंदर चला आया। साढ़े तुझे यहां कोई छोरी अच्छी लगी तो उसके घर भी घुस जावेगा क्या? क्या कर रहे हो जैसलमेर में? वो मेरा एक दोस्त है यहां, रणवीर सिंह। रणवीर सिंह? तू रणवीर सिंह का दोस्त है, यहां जासूसी करने आया था? नहीं विक्रम, इसे यहां ना मार, रणवीर की हवेली पे ले चल। सही कही सवर भाई साहब, और फिर वहां लंदन वाली के दर्शन भी हो जाएंगे। अरे विक्रम, वो तो थारी भाभी है। ओ तो मैं कौन सा गलत सोच रहा हूं, मैं तो भाभी सा के चरणों में थोड़ी सी जगह पाना चाहता हूं बस। तेरी खातिरदारी अब तेरे दोस्त के यहां ही करेंगे, चढ़। रणवीर, रणवीर सिंह। ये बात हो गई विक्रम भाई साहब, थारे लिए तोहफा लाया हूं। हारो दोस्त, भैरो विराजने में घूमने गए थे, समझाया नहीं था इसे कि वहां पे घूमने पे प्रतिबंध है? समझाया तो मित्रों को जावे है विक्रम भाई साहब, मन ने तो यहाँ की सूर्य भी ना देखी आज से पहले। के? ये थारो मित्र ना है? ना, मैं तो नहीं जानता इसने। विक्रम से झूठ बोलता है, विक्रम से झूठ। भैरव विराजना तेरे बाप का है, क्यों गया था भैरव विराजना? ये क्या हो रहा है? बोल, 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 बोल। Stop it! Oh.
तुमने मुझे पहचान लिया। हाँ करण, राइट? अरे रणवीर, मैंने तो सोचा था कि ये थारो मित्र है, पर ये तो थारी पीवी का दोस्त निकला। हाँ, ये मेरी दोस्त राधिका का भाई है। अब आप जा सकते हो। जो आ गया भाभी जी। बड़ी कमीनी किस्मत है रे थारी। चलो रे। मीरा, अंदर चले। चले चलो चलो। रिलैक्स। अब कैसा लग रहा है? मच बेटा, एक राजपूत ने अपना दम दिखाया तुम पर, इसका गम तो सिर्फ रमी दूर कर सकती है। थैंक्स। भैरव विराजना क्या करने गए थे? राजस्थानी थीम पे मैं एक म्यूजिक एल्बम बना रहा हूँ, तो उसी के सिलसिले में कुछ तलाश करने गया था। किसी खास चीज की तलाश लगती है तुम्हें? हाँ जी पुनीर साहब। भाई कहाँ रहेंगे तुम? भी रोल वेटिंग। बस मैं निकल ही रहा हूँ सर। ठीक है, आ जाओ जाओ। ठीक है, ओके। एक्सक्यूज मी, आई हैव टू गो, आई विल सी यू लेटर। हाय राधिका, मीरा हियर। हाय मीरा, हाउ आर यू? मैं तुमको एक गुड न्यूज़ देने वाली हूँ। गुड न्यूज़? इतनी जल्दी? भाई वाह। ओह शट अप, मैं वो बात नहीं कर रही हूँ। तो योर ब्रदर करण इज हियर। करण? लो बात करो, इट्स रैड्स। या हाय राधिका। तुम वहाँ क्या कर रहे हो जैसलमेर में? किस्मत ले आई है। कमाल है यार, पहले नहीं आ सकते थे जब मैं वहाँ थी? आई वुड हैव आल्सो मेट यू। जिंदगी तब थोड़ा रुक सी गई थी राधिका, और जब चलना शुरू हुई तो मैंने अपने आप को मीरा के सामने पाया। Oh, you're sounding like a philosopher now. I'm a bit confused. मीरा ने मुझे पहचाना कैसे? पहचाना कैसे मतलब? अरे she has a very sharp memory. एक बार मैंने तुम्हारा फोटो उसको दिखाया था। Karan, now I have to go, okay? But if you need anything, feel free to ask Meera, okay? Yep. Bye. Take care. Bye. Thanks. Everything okay? Yeah. By the way, आपने मेरी शादी तो अटेंड नहीं की, और अब अचानक यहाँ? एक्चुअली मैं यहाँ पर किसी की तलाश में आया हूँ। मेरे अतीत के कुछ पन्ने अभी भी अधूरे हैं जिन्हें मैं जोड़ने आया हूँ। लेकिन आप म्यूजिशियन हो ना? हाँ। फिर ये किताब पन्ने कहाँ से आए? मेरा कैसे बताऊं? वो चलो छोड़ो, अब तुम खाना खा के आराम करो, ओके? और फिर हम आपके अधूरे पन्ने बातें बाद में करेंगे, ठीक है? ओके। जाने विधि का विधान कैसे पूरा होगा पता नहीं, मैं उस मोड़ तक कैसे पहुंचूंगा? जाने मीरा को मेरी तरह कुछ याद है या नहीं, अभी तो ये भी नहीं पता कि भैरव कौन है, कहां है। मुझे मीरा से बात करनी ही होगी।
मनसिंह जी देखिए, मैं एक्चुअली आई कैन एक्सप्लेन दिस। मनसिंह जी, मैं तो कह रहा हूँ, मुझे मुझे पता ही नहीं था कि वो मीरा जी का रूम है। मनसिंह जी, जैसा आप सोच रहे हो वैसा जरा भी नहीं है। प्लीज मेरा यकीन कीजिए, मैं सच्ची में किचन की तरफ जा रहा था। ये तो करण साहब आप सो जाइए, इनका तो रोज का है। मान सिंह जी को नींद में चलने की बीमारी है। लीला जी, कम फास्ट इन ब्रेकफास्ट। क्या भाई साहब, आओ रोटी खा लो। मैं आता। लीला मॉर्निंग करण। गुड मॉर्निंग। नींद अच्छी आई? एक्चुअली लीला। लीला नहीं, इट्स मीरा रणवीर सिंह। मीरा। पता नहीं ये बात मुझे तुम्हें बतानी चाहिए कि नहीं। क्या हुआ? आजकल मुझे कुछ अजीब से सपने आते हैं, चेहरे नजर आते हैं, कुछ नाम सुनाई देते हैं। ऐसा लगता है जैसे वो नाम मुझे अपने करीब बुला रहे हो। क्या तुम्हारे साथ भी कभी ऐसा हुआ है? हाँ, कई बार होता है। मुझे भी आवाज आती है लेकिन कोई नजर नहीं आता। ये सब कब से हो रहा है तुम्हारे साथ? हमेशा जब मैं फोन पर बात करती हूँ, गेट इट? ओह कम ऑन मीरा, दिस इज सीरियस। आज से 300 साल पहले भैरव विराजना में जो कहानी शुरू हुई थी, वो आज भी मेरे सपनों में मुझे दिखाई देती है। एंड द स्ट्रेंज पार्ट इज, क्या? कि मुझे तुम दिखाई देती हो, और वो भी लीला के रूप में। ओह रियली? गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग। हाय। सो मिस्टर म्यूजिशियन, कैसी रही रात? कुछ अजीब सपनों की बात कर रहा है। सपने? कैसे सपने? वो बस ऐसे, नथिंग सीरियस। कुमार साहब, कितनी चीनी? दो। दो? क्या हुआ रणवीर? कल गांव में विश्वकर्मा पूजा है। हमारे यहाँ ये पूजा कई सौ सालों से बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है, और इस साल गांव वाले चाहते हैं कि आप भी इस पूजा में हमारे साथ शामिल हो। हाउ स्वीट, तुम भी चलो ना हमारे साथ।
My name is Meera, not Leela. इस जन्म में, लेकिन 300 साल पहले तुम लीला थी और मैं श्रवण और वो रणवीर वो भैरव था। भैरव? हाँ, जिसने तुम्हारी एक मूर्ति भी बनाई थी। ये देखो लीला, वो कहानी भी आज के दिन विश्वकर्मा की पूजा से शुरू हुई थी, जहां उसने पहली बार तुम्हें देखा था, और वो आज भी इस जन्म में तुम्हारे साथ वही करना चाहता है। शट अप करण, मैं तुम्हारी रिस्पेक्ट करती हूँ क्योंकि तुम राधिका के भाई हो, लेकिन ये अजीब सी कहानी सुनाकर पता नहीं क्या प्रूव करना चाहते हो। मेरा, मेरी बात समझने की कोशिश करो। मेरा यहाँ तक आना, भैरव विराजा तक पहुँचना कोई इत्तफाक नहीं। एक एक कड़ी जोड़ जोड़ कर मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ सिर्फ तुम्हारे लिए। इनफ, मैं शादीशुदा हूँ। You've crossed the line. यहाँ से चले जाओ। लग गई लॉटरी, लग गई। इस अंधेरी गुफा में जो तूने ये लालटेन जलाया ना हुकुम, उसकी रोशनी थारे घर भी पहुंचेगी। धन्यवाद। फिलहाल ये छोटी सी मोमबत्ती ले जा। धन्यवाद विक्रम साहब, धन्यवाद है। वैसे ये पिछड़े जन्म का मुसाफिर जो इस जन्म आया है वो है कहाँ अभी? कुंवर साहब की हवेली पे नाच गाने को कार्यक्रम है हुकुम। समर भाई साहब, चलिए वहीं चल के उसका सम्मान करते हैं। कारण, तू अब कोई सा भी गाना गा ले, घर मारे सामने वही राग अपना जो मैं सुनना चाहता हूं। साजन जी मोरे साजन जी, अब के बार घर आना, बसो हमारे नैन दिखलाना, हिबड़ो तड़पे हिबड़ो तड़पे थारे बिन थे दूर दे मत जा, केसरिया वालम आवोनी पधारोनी मारे दे। अब नहीं धड़कती, दिन भी सांसें नहीं लेते, अब तो आ जाओ मेरे सोनिया। बातें रह गई अधूरी मेरे लबों पे जरूरी, आके सुन जाओ मेरे सोनिया। तेरे बिन नहीं लागे जिया, तेरे बिन जा पिया, तेरे बिन नहीं लागे जिया। पहले जैसे मौसम भी आते नहीं है, बारिशों में पहले जैसी बातें नहीं है, पहले जैसे मौसम भी आते नहीं है, बारिशों में पहले जैसी बातें नहीं है। सूखे सूखे अल्फाज खाली
खाली मेरे हाथों की लकीरें बुलावे सोड़िया तेरे बिन नामी लागे जिया तेरे बिन अब तो आजा पिया तेरे बिन नामी लागे जिया तेरे बिन तेरे बिन तेरे ओके चलिए इनको एकदम दवाइयां बंद नहीं करनी चाहिए थी एनीवे शी इज फाइन मैं दवाइयां लिख देता हूं नहीं डॉक्टर साहब इनकी बीमारी की वजह कुछ और ही है मैं मीरा को जल्दी ही वापस लंदन ले जाऊंगा गुड नाइट डॉक्टर गुड नाइट रणवीर सिंह बात करनी है मुझे मीरा से तू मेरी बात ध्यान से सुन मेरी नफरत को हवा मत दे अगर तेरी वजह से मेरी मीरा को कुछ हुआ तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा नफरत के बदले प्यार आज भी किसी को नहीं मिला एक राजपूत के प्यार का नाजायज फायदा उठाने की कोशिश मत कर करण अगर उसकी नफरत जाग गई तो उसका बोझ उठाने से पहले तो खुद चार कंधों पर उठ जाएगा मुझे मीरा से बात करनी है राधिका का ख्याल नहीं होता तो तू अब तक जिंदा ही नहीं होता देख जैसलमेर का बॉर्डर यहां से 25 किलोमीटर पे खत्म होता है मैं तुझे 20 मिनट देता हूं अगर 21वें मिनट तू इस इलाके में नजर आया तो तेरी तलाश तेरी लाश पे खत्म होगी मार देगा तो मंडे मूर्ति कहां से मिलेगी चलो भाभी सा गब्बर के अड्डे पे बसंती तो होनी चाहिए चले कहां है मूर्ति कल रात को जिस छोरी के साथ मैं था मन्ने उसका नाम याद नहीं और तन्ने तो पिछड़े जन्म की बातें याद है पता कहाँ है ये मूर्ति मुझे नहीं पता
तुझे नहीं पता ये मूर्ति कहाँ है? अरे लीला, पर मेरा बनवानी कोई मूर्ति ना। मैंने कहा ना मुझे नहीं पता। सर कलम कर दूंगी थारा। लीला नाम है मारा, लीला। इंसान के रूप में अप्सरा। बनने ना बनवानी कोई मूर्ति। तो थारा और मारा ब्याह होने से कोई नहीं रोक सके। अब तुझे अपनी नफरत का पाताल दिखाऊंगा। जा। मूर्ति वहां थी, वो मूर्ति। पापी साहब, क्यों इससे बार बार बचाना चाहो? विक्रम सर, और रुक जाओ। तेरी मूर्ति उस दीवार के पीछे। जा ले ले। साले पहले बता देता, जुल में बेटा दीवार तोड़ो। चलो जल्दी आओ, चलो जल्दी तोड़ो, जल्दी लेटर मार। आखिर तुम्हें मुझ पर विश्वास आ ही गया कि मैं जो कह रहा था सच कह रहा था। आज वो मैं कब है कि ना लाइट। 300 साल से मैं भैरव की दिए जख्मों को लिए जी रहा हूं, लेकिन शायद शायद अब ऊपर वाले को मुझ पर तरस आया है। मूर्ति मिल गई। मूर्ति मिल गई। विक्रम सिंह, सारे रिश्ते तो तूने आज मेरे खून के साथ ही बहा दिए विक्रम, और मेरी मीरा को हाथ लगा के अपना खून बहाने की तैयारी भी कर ली। आज से भैरव विराजना हमेशा के लिए तेरा हुआ, मुकदमा खत्म। जा।
अब इतिहास नहीं दोहराया जाएगा। इस जन्म में बैरम मरेगा, तू जैसे पॉपी की मौत मेरे हाथों से होगी। तुम होते कौन हो मेरे रणबीर पे हाथ उठाने वाले? ये सुहाग है मेरा, जो इन्हें छुएगा मीरा आग लगा देगी। श्रवण और लीला तो मर चुके थे और मूर्ति दीवार के पीछे है। ये तो सिर्फ उसी को मालूम हो सकता है जिसने मूर्ति को दीवार के पीछे चुनवाया हो, है ना करण? करण, तुम ते भैरो। सौ साल पहले हम दोनों की मौत एक साथ हुई थी। श्रवण, मीरा को पिछले जन्म का कुछ भी याद नहीं था और ना ही मैंने कभी कोशिश की उसको याद दिलाने की। कुदरत ने हमारे साथ अजीब खेल खेला, मीरा को वही सूरत दे दी और हम दोनों के चेहरे बदल दिए। आज उन्हीं हाथों से तेरी जान ले लूंगा। तीन सौ साल पहले तुमने ही गुनाह किए थे, इसलिए सजा भी तुम्हें ही मिल रही थी। जब से मैं इस घर में आया हूं अजीब अजीब से सपने आ रहे हैं। तुम उस घर में अकेले नहीं आए थे, तुम्हारे साथ कुछ अवांछित व अनचाही यादें भी आई थी। चाहता तो तुम्हारी जान लेकर अपना बदला पूरा कर सकता था, लेकिन तुम्हें तो तकदीर ने ही मारा हुआ है, इसलिए मुझे तुमसे नफरत की जगह हमदर्दी होने लगी। तू श्रवण नहीं, भैरव है करण। तूने जुल्म सहा नहीं था, किया था। इन्हें ऐसा दर्द दिया था कि तू हमदर्दी तो क्या, इनके नफरत के लायक भी नहीं है। कुदरत तुझे इस मोड़ तक इसीलिए लाई है कि तुझे सजा मिले और इनके खून के दाग तू अपने खून से धो सके। करण, मुझे जाने दे श्रवण। नहीं करण, भैरों का मर जाना ही अच्छा है। गलत कह रहे हो तुम करण, ना मैं श्रवण हूं और ना तुम भैरो, और यूं जान देने से ना तो तुम्हारा प्राश्चित होगा
और ना ही तुम्हें मुक्ति मिलेगी। नहीं, मेरा नहीं करण, मर जाना भैरव का अच्छा था, करण का नहीं। अगला जन्म हमेशा बदला लेने या प्रायश्चित करने के लिए नहीं होता है। ऊपर वाला इंसान को माफी मांगने और माफ करने का मौका भी देता है। हमने तुम्हें अपना खून माफ किया। हाँ करण, आजा करण, आजा। हाँ करण। राजीव, ओए राजीव, क्या सुन रहा है? अरे अपने तेरे बिन का रीमिक्स आया यार, फाड़ू है, प्लैटिनम मारेगा। वो देख, देख रहा है ना, जिस गाने ने पिछले जन्म के सपने दिखाए, उसी गाने ने इस जन्म के सपने पूरे किए। ला मुझे भी सुना। ए भाई, हाँ? तो फिर से लीला लीला तो नहीं चिल्लाएगा ना? अच्छा लेट्स गो लीला। रातें अब नहीं धड़कती, दिन भी सांसें नहीं लेते, अब तो आ जाओ मेरे सोनिया। बातें रह गई अधूरी मेरे लबों पे जरूरी, आके सुन जाओ मेरे सोनिया।